नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ प्रदोष व्रत की कथा। बहुत समय की बात है, एक गांव में विधवा निर्धन ब्राह्मणी रहती थी। उसके साथ उसका एक लड़का भी रहता था। भरण पोषण के लिए दोनों प्रतिदिन भीख मांगते। जो भी भीख में मिलता उससे अपना घर का गुजारा चलाते। ब्राह्मणी कई दिनों से प्रदोष व्रत का पालन करती आ रही थी। एक दिन ब्राह्मणी का पुत्र त्रयोदशी के दिन ब्राह्मणी का पुत्र गंगा नहाने निकला। स्नान करके वह अपनी घर की ओर आ रहा था। उसी समय उसका सामना लुटेरों से हो गया। सारा सामान ले गए और वहां से फरार हो गए। कुछ समय बाद वहां राजा के सैनिक आ पहुँचे। कुछ सैनिक वहां आ पहुँचे। उन्होंने ब्राह्मणी के पुत्र को लुटेरों में से एक समझकर पकड़ लिया और राजा के पास ले गए। राजा ने उसे लुटेरा समझकर और उस ब्राह्मण युवक की दलील सुने बिना ही उसे कारागार में डाल दिया। रात को राजा के सपन में भगवान शिव आए और ब्राह्मण युवक को मुक्त करने का आदेश दिया। राजा को आदेश देकर अंतर्ध्यान हो गए और राजा सीधे कारागार पहुँचे। ब्राह्मण युवक को आज़ाद करने का आदेश दिया। युवक को चाहत लेकर राजा महल में पहुँचे और सम्मान किया और राजा ने युवक को दान में कुछ मांगने के लिए कहा। युवक ने दान के रूप में एक मुट्ठी धान मांगा। राजा उसकी मांग सुनकर बहुत हैरान हो गए। राजा ने युवक से प्रश्न किया, एक मुट्ठी धान से तुम्हारा क्या होगा? तुम कुछ और भी मांग सकते हो। ऐसा अवसर किसी को बार बार नहीं मिलता। बहुत विनम्रतापूर्वक युवक ने राजा से कहा, हे राजन, यह एक मुट्ठी धान मेरे लिए संसार का सबसे अनमोल धन है। यह मैं मेरी माता को दूंगा, जिससे मेरी माता खीर बनाकर शिव भगवान को भोग लगाएगी। फिर इसे ग्रहण करके हम अपनी भूख शांत करेंगे। राजा उस युवक की बात सुनकर बहुत प्रसन्न हुआ। फिर राजा ने मंत्री को आदेश दिया, ब्राह्मणी को सम्मान के साथ महल में लाया जाए। और मंत्री ब्राह्मणी को लेकर दरबार में पहुँचे और उन्होंने सारी बात ब्राह्मणी को बताई और ब्राह्मणी के पुत्र की प्रशंसा करते हुए उसे महल का सलाहकार बनाया गया। फिर निर्धन ब्राह्मणी और उसके पुत्र का पूरा जीवन बदल गया। हे शिव भगवान, जैसे निर्धन ब्राह्मणी व उसके पुत्र का जीवन बदला, वैसे सबका बदलना। कहानी कहते सुनते ऊंकार भरते सबका करना। कहानी अधूरी हो तो पूरी करना, पूरी हो तो परवाह ना करना। जय हो भोलेनाथ की जय।